अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं नोमान अहमद आपको अपने चैनल नोमान्स व्लॉग्स यूएसए पे वेलकम करता हूँ। तो आज जनाब हम आए हुए हैं पाकिस्तानी खाबा करने। कबाब वगैरह हैं, लैम्ब चॉप्स होंगी, कबाब होंगे। ये जनाब फॉरेस्ट एफ पे क्राउन फ्राइड चिकन, फॉरेस्ट एफ पोर्टलैंड मेन। तो चलें अभी चल के एंजॉय करते हैं। ये जनाब हमारी थाली आ गई है। ये इसमें चिकन सीख कबाब हैं और ये देखें ये अच्छा, यहाँ पे जिस तरह हम टिक्का कहते हैं ना, यहाँ पे इसको कबाब कहते हैं। ये है लैम्ब कबाब, साथ में इसके हैं लैम्ब चॉप्स और ये है चिकन कबाब, साथ में इसके सैलड है और नान है। और तो अभी हम खाबा शुरू करते हैं अपना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये अभी आयशा ट्राई कर रही हैं। ये लैम्ब कबाब इसको कहते हैं। तो मैंने कहा ये टिक्का है मगर यहाँ पे इसको कबाब कहते हैं। तो इस तरह करते हैं। और मैं जनाब स्टार्ट करूँगा चिकन सीख कबाब से। ये देखिए, ये चिकन सीख कबाब। तो ये जनाब हमारी थाली है, ये जिसको आप प्लेटर कह लें। ये मेरा रहता है, इसमें डालते हैं। ये देख लो सीख कबाब। Do you like it, honey? I love it. Love it. तो ये जनाब लैम्ब चॉप बहुत सॉफ्ट है। अमेरिका बल्कि पोर्टलैंड मेन में आज से कुछ साल पहले हलाल रेस्टोरेंट नहीं थे यहाँ पे। अभी 5-6 हलाल रेस्टोरेंट्स हैं पोर्टलैंड मेन में। और ये वाहिद पाकिस्तानी रेस्टोरेंट है यहाँ पे। जनाब लैम्ब चॉप इनकी बड़ी मज़े की थी। चिकन सीख कबाब, मैं रायते में इसको डिप करता हूँ। बहुत मज़े का है ना। अभी हम देख सकते हैं बासमती चावल भी हैं। ये बासमती चावल को मैं
ये चिकन टिक्का के साथ ट्राई करते हैं। अच्छा, इनका स्टाइल जो है ना बिल्कुल पेशावरी स्टाइल का नहीं है, या अफगानी खाने हो गए। तो मेरा डेफिनेटली फेवरेट स्पॉट है क्योंकि पाकिस्तानी खाना है। जनाब ये देखें, अब ये है लैम टिक्का। सैलड भी है। जनाब एक और बार लेते हैं लैम टिक्का का। लैम टिक्का ये देखें, ये हमारा खाबा कंप्लीट हो चुका है। लैम चॉप्स और कबाब। ऑलराइट जनाब, खाबा हमारा हो चुका है, कबाब हमने ख़त्म कर दिए हैं। ये मज़े का था। What did you like the most? I like the lamb chops, and baklava. I had some baklava, but I ate it quick. Yeah, she had the baklava. Baklava is the dessert. It's the Arabic dessert. Everything was good. Good. अच्छा जनाब, ये है हमारे भाईजान आमिर जावेद, जनाब आमिर जावेद। पाकिस्तान में कहाँ से? मर्दान से। ये हमारे मर्दान भाई हैं। ये Muslim brother from Iraq, from which city? which one city? You say Iraq. Baghdad. This brother is from Baghdad. So it was awesome food. If you guys come to Portland, Maine, please come to this place, Crown Fried Chicken. Okay, Assalamu alaikum. Allah Hafiz. तो जनाब डिनर हम कर चुके हैं, अब हम घर जा रहे हैं, अपनी कार में आ गए। तो मैंने आपको एक बात शेयर करनी थी पाकिस्तानी हॉस्पिटैलिटी की। जो हमारा जो प्लेटर था वो ईज़िली अराउंड $100 का था। मतलब यहाँ की मार्केट और एनवायरनमेंट के हिसाब से आप किसी और रेस्टोरेंट पे चले जाएं तो मतलब अफगानी या अरबिक या पाकिस्तानी तो इतना तो आपको चार्ज करते हैं। इन्होंने हमें सिर्फ $49.66 चार्ज किए हैं। मैं इसको अब ये देखें, ये था हमारा बिल $49.66। उसमें मैंने टिप ऐड की। तो अब इसमें पाकिस्तानी हॉस्पिटैलिटी के ये देखें, ये जनाब ये इन्होंने मेरी वाइफ को दिया है। तो हम जब भी आते हैं ये भाई साहब जो है ना मेरी वाइफ को कोई ना कोई ज़रूर सुवेनियर देते हैं, पाकिस्तानी हॉस्पिटैलिटी ज़रूर दिखाते हैं। तो अल्लाह में इजाज़त दे। जनाब आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।